तो हेलो एंड वेलकम बैक टू द चैनल। एंड आज अपन लोग करने वाले हैं यार एक अनबॉक्सिंग वीडियो। तो यार मैंने अमेज़ोन से एक प्रोडक्ट मंगाया था, तो आज करते हैं चलिए इसकी अनबॉक्सिंग। तो यार एक हाथ से खोलने की पूरी कोशिश, लेकिन मतलब क्या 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 ही बोलूँ, खुल ही नहीं रहा है। अब कैमरा पकड़िया तुम। तो फाइनली अब हम निकाल लेते हैं अपना प्रोडक्ट। और अपन लोगों ने मंगाया था बॉट का रॉकर्स हेडफोन। तो देखिए इसकी लुक बहुत ही ज़्यादा ओपी है। तो ये रहा भाई, लुक तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। तो अब इसको इस्तेमाल करेंगे वीडियोस में भी, और प्रॉपरली जो है गेमर्स वाली फील के साथ में वीडियो बनाएंगे। मतलब पता ही मज़ा आने वाला है। तो इसके साथ ही घटिया सी वायर है, क्योंकि ये ब्लूटूथ हेडफोन ब्लूटूथ के साथ साथ वायर पे भी चलता है। तो इससे पर हमें पता लगता है कि कंपनी ने ब्लूटूथ पे खर्चा किया है, वायर पे तो इन्होंने 1 रुपया भी नहीं लगाया।